उसमें समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय अखिलेश यादव जी ने, जो प्रदेश के जननायक हैं, पूर्व सांसद का नाम लिया धनंजय सिंह का, जो 2005 में भारतीय जनता पार्टी की सहयोगी पार्टी है जनता दल यू, उससे इसी विधानसभा का सदस्य रहा है, जो आज इस पूरे गिरोह का सरगना है। माफिया से संबंध किसके हैं? मान्यवर, हाँ आएंगे ना, उसका कोई स्वागत थोड़े करने जा रहा है। ये जो भी कार्रवाई हुई है यूपी पुलिस ने की है, और यूपी पुलिस की कार्रवाई में अब मैं आपको नाम भी बता देता हूं। अब सैली ट्रेडर के सोहम जायसवाल, का प्रदेश सचिव समाजवादी युवजन सभा और कैंट वाराणसी से समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार अमित यादव से व्यापारिक साझेदार है। यानी जो ये इसका जो यूपी का जो सबसे बड़ा स्टॉकिस्ट है वह शुभम जायसवाल है, और वो व्यापारिक साझेदार है अमित यादव का, जो वाराणसी से समाजवादी पार्टी का प्रत्याशी रहा है। अमित यादव क्या आपका प्रत्याशी नहीं था कैंट वाराणसी से? था, याद कर लीजिए। अरे था, इस समय चुनाव थोड़े हो रहे हैं। उप मुख्यमंत्री जी ने हमारे नेता आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी के साथ एक फोटो दिखाई थी। मैं भी आपको ये फोटो दिखाना चाहता हूँ। इसमें आप देख लीजिए कौन कौन दिखा रहे हो। इसमें देख लीजिए माननीय अध्यक्ष जी कौन कौन है, क्या इनके ऊपर कब कार्रवाई होगी और सरकार कब कार्रवाई करेगी। बहुत बहुत धन्यवाद माननीय अध्यक्ष जी। मुझे भिजवा दो। मेरे फोटो आपकी तो नहीं है उसमें। आपकी फोटो किसकी फोटो है? अमित यादव की फोटो अखिलेश यादव के साथ तो है ना? ये तो है ना? ये तो है ना? यानी मेरे साथ है तो मैं इस सदन का सदस्य हूं, मेरे साथ है। क्या आप इसको मानेंगे? क्या इसका मतलब मेरे साथ है तो इसका मतलब एक अखिलेश यादव उस मामले में इन लोगों को बचाव नहीं कर रहे हैं? इसीलिए मैं कह रहा हूं ये फोटोग्राफ्स इस बात को बताता है। अरे सुनिए, ये फोटोग्राफ्स इस बात को बताता है, ये फोटोग्राफ्स इस बात को बताता है कि अमित यादव समाजवादी पार्टी के युवजन सभा से जुड़ा हुआ है, आपका पदाधिकारी है, और आप इसको डिनाई नहीं कर सकते। सुन लीजिए भाई, सच हमेशा कड़वा होता है। देखिए, सच कड़वा होता है। आप सच को सुनने के आदी नहीं हैं, ये हम भी जानते हैं। इसीलिए कप सिरप की इलीगल डाइवर्जन और उसके अवैध तस्करी में आपसे जुड़े हुए नेता लिप्त हैं। कार्रवाई कर रहे हैं ना? करेंगे ना। आपसे पूछ के नहीं हमारी कार्रवाई हो रही है। हमारी कार्रवाई का आधार उत्तर प्रदेश की जनता जनार्दन है। जो भी इसमें अपराधी लिप्त हैं उनको गिरफ्तार किया जाए। जब हम लोग ये मांग कर रहे हैं कि उन्हें गिरफ्तार किया जाए और सरकार गिरफ्तार नहीं कर रही है, तो इसका क्या मतलब है? कौन उन लोगों को बचाने का काम कर रहा है और वो लोग किसके साथ हैं, ये स्पष्ट हो रहा है। जनता प्रदेश की जान रही है कि इन अपराधियों को बचाने का काम कौन कर रहा है, और कौन ये मांग कर रहा है कि इनके अपराधियों के बुलडोजर से मकान गिराए जाए। यही अमित यादव दुबई की यात्रा भी किया है 24 में, दुबई की यात्रा सोहम जायसवाल के ही उससे गया है, और ये उसी की यात्रा में वहां पे गया है। अभी मैं उस पे भी आ रहा हूं। विभोर राणा को लाइसेंस समाजवादी पार्टी ने जारी किया था। आलोक सिपाही है पक्का सफाई, ये भी तय कहे। अखिलेश यादव के साथ उसके फोटो हैं कि नहीं है कि नहीं है? हमने बर्खास्त किया है। देखिए, हमारी सरकार ने बर्खास्त किया है, हमने उसको बर्खास्त किया है, लेकिन अखिलेश यादव को कुछ गिफ्ट दे रहा है। ये फोटो भी जारी हुई थी ना,
मान्यवर, मुख्य बात ये किसी अपराधी को बचाने का काम नहीं हो, कोई काम बचाने का नहीं दोषी हो। अपराधी है उसके खिलाफ कार्रवाई हो, राइट। उसके घर पर, उसको आज ही घर पर उसके बुलडोजर चले, तब जनता मानेगी कि बुलडोजर के माध्यम से जो आपने कार्रवाई करी थी वो ठीक थी। लेकिन गरीब, असहाय, बेबस, लाचार लोगों के मकानों को आप गिरा दीजिए और जो बड़े बड़े अपराधी हैं उनको बचाने का काम करिए। जनता इसको माफ नहीं करेगी। जो भी अपराधी होगा, ये तो मैं जानता हूं आपकी पीड़ा को, क्योंकि जब सरकार की कार्रवाई अपने अंतिम उस तक जाएगी तो आप में से बहुत सारे लोग फतिया पढ़ने के लिए जाएंगे वहां, तो आपको फतिया पढ़ने के लायक भी हम नहीं छोड़ेंगे, तब तक ऐसी कार्रवाई हम कर देंगे। इसके लिए महोदय, हम लोगों ने एक एसआईटी गठित की है। शिलक यादव, चलिए अभी बताएंगे कब चलेगा, बैठो। मेरा नाम है। अरे अभी बताएंगे, फिर उनको रोकने मत आना, बैठो। आपने मेरा, अरे बैठे नहीं, आपका आधा घंटे का टाइम 10-10 मिनट का तीनों लोगों का मेरे पास है। लकी यादव, इसको आप पूरा होना ना होना ये आपका विषय है। आप तो वैसे ही कागर में सागर भरते हो। प्लीज, आपके बाद लकी, इनके बाद आपको बुला लेंगे, ये पहले इनको बुला लें। चलिए रविदास मित्रा, आप 10 मिनट तय करके चलना, बाद में मत हो गड़बड़। असली चीज पहले बोल लो, बाद में कहते हो असली रह गई। माननीय अध्यक्ष जी, कोडिन कोल्ड सिरप पर मुझको आपने बोलने का अवसर दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आज पूरे प्रदेश में ये बहुत ज्वलंत और गंभीर मामला है और इसमें अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक संगठित गिरोह बना है, जो गिरोह देश के कई प्रांतों में और विदेशों में, नेपाल, श्रीलंका, बांग्लादेश, तमाम देशों में ये कोडिन कफ सिरप की सप्लाई हो रही है। इसमें भ्रष्टाचार का बड़ा मामला है। इसके साथ साथ जीएसटी का भी घपला हुआ है और बच्चों के जीवन के साथ खिलवाड़ किया गया है। औरैया में बिदुना विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत 2 मासूम बच्चों रौनक और सोहन ने ये कोल्ड सिरप पिया और एक रौनक की मौत हो गई। अब बहुत से बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने ये कोल्ड सिरप पिया होगा और ये कफ सिरप पीने के बाद उनकी मौत हो गई होगी, लेकिन उनका पोस्टमार्टम नहीं हुआ, क्योंकि बच्चों का पोस्टमार्टम ज्यादातर लोग नहीं कराते हैं, इसलिए बड़े पैमाने पर लोगों की मौत हुई। इसमें जो संगठित गिरोह चल रहा है उसमें समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय अखिलेश यादव जी ने, जो प्रदेश के जननायक हैं, पूर्व सांसद का नाम लिया धनंजय सिंह का, जो 2005 में भारतीय जनता पार्टी की सहयोगी पार्टी है जनता दल यू, उससे इसी विधानसभा का सदस्य रहा है, जो आज इस पूरे गिरोह का सरगना है। और उत्तर प्रदेश में कई बड़े लोग इसमें शामिल हैं। आज उत्तर प्रदेश में 1 डिस्ट्रिक्ट और 1 ड्रग माफिया चल रहा है। नशीली दवाएं का सेवन हो रहा है और बड़े पैमाने पर जो है ये संगठित गिरोह नशीली दवाओं की बिक्री करने का काम कर रहा है। मान्यवर, इनसे बच्चों की मौत तो हो ही रही है, उसके साथ साथ विदेशों में इस प्रदेश की छवि खराब हो रही है। मध्य प्रदेश और राजस्थान में आप चैट जीपीटी खोल लीजिए, वहां पर 24 बच्चों की मौत लिखी हुई है। और देश में जब केंद्र में और प्रदेश में दोनों जगह एक ही पार्टी की सरकार है, दो जगह की सरकार है, तो प्रदेश और देश के अंदर जो ये अवैध कारोबार चल रहा है, बड़े पैमाने पर बहुत सालों से 700 कंपनियां बनाई गई। मान्यवर अध्यक्ष जी, 700 कंपनियां फर्जी कंपनियां बनाई गई। ये कंपनियां एक दिन में नहीं बन सकती हैं। ये पिछले 3-4 सालों से
जो 700 कंपनियां बनाई गई और उन 700 कंपनियों से ये अवैध कारोबार चलने का काम हो रहा है। अब इस पर सरकार ने कहा है कि जांच हो रही है। अब मांग ये है कि इसकी जांच सीबीआई से कराई जाए या किसी वर्तमान या पूर्व न्यायाधीश से जांच कराई जाए, तब ये सारा मामला खुलेगा, क्योंकि इसमें बहुत बड़े स्तर के ऊपर लोग संलिप्त हैं, उनको संरक्षण मिल रहा है। और इसीलिए एक लखनऊ शहर के अंदर मान्यवर सोने की बड़ी लूट हुई थी और उस लूट में एसटीएफ का एक सिपाही बर्खास्त हुआ था। उस सिपाही आलोक सिंह की सैकड़ों करोड़ की कोठी बनी हुई है। आप जाके मालूम करिए कि एक एसटीएफ के बर्खास्त सिपाही की इतनी बड़ी कोठी इतने दिनों में कैसे बन गई, और सरकार लखनऊ प्रदेश की राजधानी में सरकार उसको जान भी नहीं पाई कि इतनी बड़ी जो है वो घपला चल रहा है, घोटाला चल रहा है, और एक बड़ी कोठी बन गई। ऐसे ही मान्यवर जो बात होती है, चलता है बुलडोजर, कोई गरीब की झोपड़ी है, कोई कच्चा मकान है, कोई बेबस लाचार असहाय आदमी है, उसका झोपड़ी गिरा दी गई, उसका मकान गिरा दिया गया। लेकिन अब पूरा प्रदेश पूछ रहा है कि जो ये कप सिरप के अपराधी हैं, इनका बुलडोजर से मकान कब गिरेगा। इनका जो बुलडोजर का ड्राइवर है, जो लोगों ने कहा कि ये कप सिरप पी करके नशे में हो गया है, उसको कब जगाया जाएगा। और अगर सरकार निष्पक्ष है, मुख्यमंत्री जी यहाँ पर मौजूद हैं, तो ऐसे लोगों का कल ही मकान गिरना चाहिए जिन्होंने जनता के जनजीवन के साथ खिलवाड़ करने का काम किया है। जो बच्चों के मौत के दोषी और जिम्मेदार हैं, उनके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। आप यहां से निर्णय करिए माननीय अध्यक्ष जी कि किसी न्यायालय के न्यायाधीश से पूरे प्रकरण की जांच कराई जाए। जब जांच होगी तो जनता जानेगी कि कौन कितने बड़े लोग इसमें शामिल थे और किन लोगों के संरक्षण में इतना बड़ा अपराध होने का काम हो रहा था। मान्यवर, अभी कहा गया, यहाँ पर मुख्यमंत्री जी ने कहा कि देश में दिल्ली में 2 नमूने हैं। अब आप बताइए, जो उत्तर प्रदेश का जननायक है, जो उत्तर प्रदेश में सबसे बड़ी पार्टी है, उसका राष्ट्रीय अध्यक्ष है, प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। किसने कहा उनके लिए? आप जबरदस्ती कह रहे हो उनके लिए? बोलने दीजिए, हमारी बात फिर आप कह दीजिएगा। 2 नमूने कौन कहे गए? तो इसलिए मान्यवर, जो आज समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय अखिलेश यादव जी का जो लगातार जन आधार बढ़ रहा है और प्रदेश के अंदर जनता ने बदलाव का संकेत दे दिया है, और ये हो गया है कि अखिलेश यादव जी 2027 में प्रचंड बहुमत के साथ प्रदेश के मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं। उनके बारे में उनका ऐसी बातें करना जो उचित नहीं है। हम लोग ये चाहते हैं कि मान्यवर, इस मामले में एक कमेटी बना दीजिए आप यहाँ पर सर्वदलीय सब नेताओं की, क्योंकि ये बहुत गंभीर मामला है। इस गंभीर मामले के अंदर जो है आपको चाहिए कि सदन की सारी कार्रवाई रोक करके, ये लोक महत्व का अत्यंत महत्वपूर्ण विषय है, बच्चों की जान जा रही है और बड़े पैमाने पर जो है वो हजारों करोड़ रुपए का इसमें घपला हुआ है। उत्तर प्रदेश का ये सबसे बड़ा घपला है और इसमें जो आरोपी हैं, अपराधी हैं, उनको बचाने के लिए समाजवादी पार्टी से जोड़ने का काम हो रहा है। समाजवादी पार्टी बहुत पहले से ये मांग कर रही है कि जो भी इसमें अपराधी लिप्त हैं उनको गिरफ्तार किया जाए। जब हम लोग ये मांग कर रहे हैं कि उन्हें गिरफ्तार किया जाए और सरकार गिरफ्तार नहीं कर रही है, तो इसका क्या मतलब है? कौन उन लोगों को बचाने का काम कर रहा है और वो लोग किसके साथ हैं, ये स्पष्ट हो रहा है। जनता प्रदेश की जान रही है कि इन अपराधियों को बचाने का काम कौन कर रहा है और कौन ये मांग कर रहा है कि इनके अपराधियों के बुलडोजर से मकान गिराए जाए। तो अध्यक्ष जी, मामला बिल्कुल स्पष्ट और साफ है। ये बच्चों के जनजीवन के साथ खिलवाड़ है, उनके जीवन के साथ खिलवाड़ है। और जो मैंने आपसे कहा,
आप मालूम करा लीजिए, विधुना में औरैया में Thank you. माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा कि कोई मौत नहीं हुई चलिए वो है। बताएंगे ना, जवाब रौनक की मौत हुई है और उसका भाई जीवन और मौत से सुवन संघर्ष कर रहा है, उसका जवाब सिर्फ पीने से माफ। शिलकी यादव। मान्यवर, मुख्य बात ये, किसी अपराधी को बचाने का काम नहीं हो, कोई काम बचाने का नहीं दोषी होगा। अपराधी है उसके खिलाफ कार्रवाई हो, राइट। उसके घर पर, उसको आज ही घर पर उसके बुलडोजर चले, तब जनता मानेगी कि बुलडोजर के माध्यम से जो आपने कार्रवाई करी थी वो ठीक थी। लेकिन गरीब, असहाय, बेबस, लाचार लोगों के मकानों को आप गिरा दीजिए और जो बड़े बड़े अपराधी हैं उनको बचाने का काम करिए। जनता इसको माफ नहीं करेगी और 2027 में अपना निर्णय सुनाएगी और प्रदेश के अंदर इसी घटना के माध्यम से आपको बदलाव दिखाई पड़ेगा। इन बातों के साथ मुझे आपसे कहना है कि ये अत्यंत लोक महत्व का विषय है। सदन की सारी कार्रवाई रोक करके कम से कम इस पर 4 घंटे चर्चा करा जाने का काम करें। बैठे। धन्यवाद माननीय अध्यक्ष जी, इतने गंभीर मुद्दे पे आपने मुझे बोलने का मौका दिया, आपका धन्यवाद करना चाहता हूं। आज आपने मुझे सदन के पटल पे बोलने का अवसर दिया। महोदय, मैं जनपद जौनपुर की मल्हनी विधानसभा से 2 बार विधायक निर्वाचित हुआ हूं और मैं खुद अपने को सौभाग्यशाली मानता हूं कि जौनपुर में मेरी जन्मभूमि, कर्मभूमि लेकर मैं सदा गौरवित महसूस करता हूं। परंतु बीते कुछ दिन हमारे जनपद जौनपुर का नाम नकली जहरीली कोडिन सिरप के संबंध में देश विदेश तथा लिया जा रहा है, जो हम सभी जौनपुर वासियों के लिए अनंत दुखद है। जनपद जौनपुर सिराजे हिंद के नाम से इतिहास में विख्यात है और आज मासूमों की मौत, कुख्यात हत्यारे जौनपुर से संबंध रखते हैं और प्रदेश के उन संरक्षण है, ये मानवता को संसार करता है। महोदय, दिनांक 18 अक्टूबर 2025 को सोनभद्र जिले में 1 लाख से अधिक कोडिन युक्त कफ सिरप जब्त की गई, जिसके बाद इसे पूरे सिंडिकेट का खुलासा हुआ। इस पूरे नेटवर्क का राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर की जा रही तस्करी का खुलासा हुआ और इस पूरे नशीले कोडिन दवा का कालाबाजारी का मुख्य केंद्र खुद को विश्व का सबसे बड़ा नेता कहलाने वाले प्रधान सांसद का संसदीय क्षेत्र वाराणसी है, जहां से इस सिरप का नाता है। इसके बावजूद इस पूरे प्रकरण को आकाओं को कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। सरकार द्वारा उन्हें संरक्षण प्रदान करना स्पष्ट करता है, जबकि इस मामले में 128 से भी अधिक एफआईआर दर्ज हुए हैं और इस सिर्फ नकली कोडिन दवा की कालाबाजारी तथा सीमित नहीं है, इसके पीछे मनी लॉन्ड्रिंग का एक गिरोह भी है, जो ये अवैध कार्य का अपनी संपत्ति बढ़ाने का कार्य कर रहा है, जिसको लेकर ईडी द्वारा जांच की जा रही है और इसके साथ यह हमारी आने वाली पीढ़ियों के नशे में जहर घोलने का एक सुनिश्चित षड्यंत्र है। महोदय, यह कोडिन सिरप इतना खतरनाक है कि इसकी मात्रा का थोड़ा से भी अधिक प्रयोग कर देने से बच्चों की सुस्ती, दस्त एवं सांस में समस्याएं होने लगती है, जिसके बाद मौत होने की संभावना बढ़ जाती है। इससे पहले वर्ष 2023 में WHO के अनुसार 7 देशों में तकरीबन 300 मौतें कोडिन युक्त कफ सिरप के कारण हुई। ये युवा पीढ़ी में इस दवा का उपयोग सस्ते नशे के रूप में भी किया जा रहा है, जो हम सभी के लिए भविष्य में अच्छा संकेत नहीं है। मीडिया के रिपोर्ट के अनुसार पूरे भ्रष्टाचार में लगभग 2000 करोड़ रुपए का अधिक होने की संभावना है और ये पूरा नेटवर्क उत्तर प्रदेश से के 50 से अधिक जिलों में 15 से अधिक राज्य सहित नेपाल, बांग्लादेश, साउथ अफ्रीका तथा फैले होने की बात सामने आई है, जिसमें अभी तक पकड़े गए आरोपी एसटीएफ बर्खास्त सिपाही आलोक सिंह एवं अमित सिंह टाटा मेन कड़ी के रूप में सामने आई। इस पूरे सिंडिकेट के में भारतीय जनता पार्टी के लोग प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष रूप में शामिल है
जिनके गिरफ्तार हुए आरोपी आलोक सिंह एवं अमित सिंह टाटा के गहरे व्यक्तिगत संबंध हैं, जिन्होंने इस बात को खुद पत्रकार से की गई वार्ता पे स्वीकार किया है। माननीय मुख्यमंत्री जी, दोनों उप मुख्यमंत्री जी इस अपराधियों कनेक्शन को समाजवादी पार्टी जोड़ने का प्रयास कर रहे हैं। इसके बावजूद उनका बुलडोजर ठप है और यह हम सभी के लिए अनिश्चित है। इस पूरे प्रकरण में जो लोग भी शामिल है या जिन माफियाओं का संरक्षण है, उन सभी को घरों को बुलडोजर चला दिया जाना चाहिए और इस पर समाजवादी पार्टी सरकार के साथ है। महोदय, इस विषय को सदन में उठाने का मुख्य उद्देश्य इन तस्करबाजों के कारण जान गंवा देने वाले मासूम न्याय दिलाने, भविष्य में कोई जान बचाने का प्रयास इस दवा के नशे के रूप में उपयोग करने वाली युवा पीढ़ियों की जिंदगी बचाना है। और इस पूरी घटना देश का उद्योग एक दाग लगा दिया, जिसके कारण दुनिया का कोई भी देश भारतीय अध्यक्ष जी, एक ही बात को बार बार रिपीट किया जा रहा है। आगे के कभी माननीय मुख्यमंत्री जी को बोलना। माननीय अध्यक्ष जी, और ये लगातार माननीय अध्यक्ष जी, मेरा वैसे मान्यवर अब आपने निर्देश दिया, लेकिन सामान्यतया जिस विषय के ऊपर चर्चा हो जाए, प्रश्नकाल में चर्चा हो चुकी, इस पूरी घटना ने जवाब दे दिया, कोई विषय नया तो आया नहीं और गुमराह करने वाली बात सब आ रही। दोनों करने का प्रयास करेगा, एक तो कोडिंग सिर्फ है आर्थिक नुकसान और एक दूसरा जो सिर्फ जिससे लोग मरे उसका कोई जिक्र नहीं है, उसको यहाँ बनता नहीं, कोई उसका मतलब नहीं, ये केवल गुमराह करने वाली बात। 2 मिनट में लेके आप तो पढ़कर बोल रहे ना, वो दे दो लिखा हुआ जो दो सिरप अलग अलग है, जिनसे मौत हुई उसका कोई मतलब नहीं है, पढ़कर बोल रहे, उसी को एक क्लब करके पेश किया जा रहा है। चलिए पढ़ लिया हो तो बस 2 मिनट, माननीय अध्यक्ष जी 2 मिनट। कोई बात नहीं, पढ़ लो। और इस आरोपियों के संबंध के जौनपुर कोडिन भैया ने खुद स्वीकार किया है। कोडिन अमित सिंह टाटा को इस माफिया द्वारा राजनीतिक मजबूती प्रदान करने का प्रयास किया जा रहा है, जिसके स्पेशल मीडिया वायरल हुआ है वीडियो। कोडिन भैया द्वारा अमित सिंह टाटा को संबोधन में अपना छोटा भाई कहा गया और उनको जनपद जौनपुर रामपुर ब्लॉक से ब्लॉक प्रमुख बनाने की बात कही गई। दूसरा, माननीय अध्यक्ष जी, हमारे जौनपुर में अमित सिंह टाटा, जो हमारी विधानसभा मल्ली शेरवा ग्राम सभा के वोटर लिस्ट में अगर उनका नाम देखा जाए तो हमारे विधानसभा में, जिसमें क्रम संख्या वोटर लिस्ट ये है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, बनसफा ग्राम सभा की, माननीय अध्यक्ष जी, और जहां पे 18 नंबर पे हमारे जौनपुर के पूर्व सांसद का नाम अंकित है और 20 नंबर पे आलोक सिंह टाटा का नाम अंकित है। मैं आपके माध्यम से सरकार से पूछना चाहता हूं, माननीय अध्यक्ष जी, इनके ऊपर कब बुलडोजर चलेगा और इनके घरों पे कब बुलडोजर पहुंचेगा? माननीय अध्यक्ष जी, मैं एक चीज और आपसे कहना चाहता हूं कि अभी पीछे 2 दिन शुक्रवार को जब सदन चल रही थी, हमारे उप मुख्यमंत्री जी ने हमारे नेता आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी के साथ एक फोटो दिखाई थी। मैं भी आपको ये फोटो दिखाना चाहता हूं। इसमें आप देख लीजिए कौन कौन उल्टी दिखा रहे हो। इसमें देख लीजिए माननीय अध्यक्ष जी कौन कौन है, क्या इनके ऊपर कब कार्रवाई होगी और सरकार कब कार्रवाई करेगी। बहुत बहुत धन्यवाद माननीय अध्यक्ष जी। मुझे भिजवा दो, मैं फोटो आपकी तो नहीं है उसमें। आपकी फोटो किसकी फोटो है? देख लीजिए माननीय। अरे मुझे भेजोगे तब देखूंगा, नहीं तो दूर से नहीं देखूंगा। चलिए धन्यवाद, बैठिए। अब जवाब आने दीजिए, जवाब मान भाई, जवाब आने जी। अब कौन? माननीय मुख्यमंत्री जी। अब मुख्यमंत्री जी खड़े हो गए, बैठे। मुख्यमंत्री जी जब खड़े हुए सब लोग बैठे, वो भेज दो मेरे पास। अध्यक्ष जी, नियम 56 के अंतर्गत माननीय सदस्यों ने जिस मुद्दे की ओर सदन का ध्यान आकर्षित किया है, संभवतः उस पर पहले भी हम लोग क्वेश्चन आवर के पहले उस मुद्दे पर एक माननीय सदस्य के प्रश्न का एक संक्षिप्त जवाब भी दिया जा चुका है।
आपकी इच्छा विस्तार से देने की तो विस्तार से भी उसका जवाब दे देते हैं। मैंने पहले भी कहा कि जिस कोडीन युक्त कफ सिरप की बात हो रही है, इसका प्रोडक्शन उत्तर प्रदेश के अंदर नहीं होता है। सेंट्रल नारकोटिक्स ब्यूरो उसका आवंटन करता है और कफ सिरप से जुड़े हुए स्टॉकिस्ट और होलसेलर्स के द्वारा जो उत्तर प्रदेश के बाहर इलीगल डाइवर्जन किया गया है, उसके खिलाफ उत्तर प्रदेश पुलिस और एसटीएफ और एनडीपीए, यहां पे एफएसडीए विभाग के द्वारा कार्रवाई की जा रही है। सबसे पहले जो मुझे आश्चर्य होता है कि माननीय सदस्य जब सदन में कोई बात रखते हैं, उस विषय के बारे में थोड़ा सा अध्ययन करके आए तो अच्छा होगा, क्योंकि जब माननीय सदस्य CR के वर्मा अपनी बात को रख रहे थे, क्या उसके बाद भी वरिष्ठ सदस्य माननीय श्री रवि मल्होत्रा जी अपनी बात को रख रहे थे, या जौनपुर के मोलहनी से हमारे माननीय सदस्य जब अपनी बात को रख रहे थे, ये चीजें दिखाती थी हैं कि उनको तथ्यों की कोई जानकारी नहीं है। और कम से कम मैं डॉक्टर RK वर्मा से तो ये उम्मीद करता था कि वह कोडीन युक्त कफ सिरप के बारे में, जिससे उत्तर प्रदेश के अंदर कोई भी मौत के मामले नहीं हैं, जिस एक सिरप से मौत की बात सामने आई है वह है कोल्ड ड्रिप सिरप, और वह भी यूपी के बाहर। कुछ राज्यों में इसकी बात सामने आई थी। आपने अपनी डिग्री कैसे और कहां से ली है, मैं उसके बारे में प्रश्न नहीं उठा रहा हूं, लेकिन और नहीं भाई, मैं वही कह रहा हूं, नहीं, हमें उसकी जांच कराने की भी आवश्यकता नहीं है। जब आवश्यकता पड़ेगी तो वह भी हो जाएगी। लेकिन कोडीन युक्त सिरप के बारे में जो मैंने पहले भी कहा, एक कफ सिरप है। मुझे लगता है कि खांसी के समय में चिकित्सीय परामर्श से हर व्यक्ति लेता है। ये मामला जिससे मौत के प्रकरण आए हैं, यूपी के बाहर के कुछ राज्यों में आए हैं, और वह भी जिन राज्यों में आए हैं उसमें जब जिस कंपनी ने इसको बनाया था, उस समय जब इसकी जांच हुई थी तो ये चीज देखने को मिली थी कि सिरप में डाइथिलीन ग्लाइकोल और इथिलोन ग्लाइकोन जैसी कुछ अशुद्धियां पाई गई थी, जिसके कारण ये मौत के मामले उन राज्यों में देखने को मिली थी। लेकिन चूंकि यूपी में प्रतिबंधित है, यूपी में इसकी कोई भी इस प्रकार के मामले सामने नहीं आए। उत्तर प्रदेश के अंदर इस मामले में एफएसडीए विभाग ने काफी पहले से अपनी कार्रवाई को आगे बढ़ाया था, और उत्तर प्रदेश के अंदर हमने 332 जो उत्तर प्रदेश के अंदर होलसेलर्स थे उनके प्रतिष्ठानों में इसके लिए छापेमारी की थी, जिनमें से 136 जो फर्म थे उनके खिलाफ एनडीपीएस के अंतर्गत हम लोगों ने मुकदमा दर्ज किया था, जिसमें से कुछ अभियुक्तों ने इसके लिए कोर्ट की शरण ली और माननीय न्यायालय में अंततः उत्तर प्रदेश सरकार इसमें विजयी हुई, जिसमें एनडीपीएस के अंतर्गत उत्तर प्रदेश की कार्रवाई को उचित माना।
मैंने पहले भी कहा कि इस मामले में अब तक जो कार्रवाई हुई है, इस कार्रवाई के अंतर्गत उत्तर प्रदेश के अंदर बड़े पैमाने पे गिरफ्तारियां हुई हैं और इन गिरफ्तारियों के कारण उत्तर प्रदेश के अंदर हमने इस बारे में पहले दिन से ही कहा था कि इल्लीगल डाइवर्जन के कारण यह उन राज्यों के लिए या उन देशों के लिए जहां पे लोग अपने सामान्य मनोरंजन के लिए या फिर नशे के लिए आदि हुई एक आबादी इसका दुरुपयोग करती है, उन क्षेत्रों में इसको गलत तरीके से भेजने के प्रकरण में एक संयुक्त कार्रवाई के तहत एक कार्रवाई उत्तर प्रदेश पुलिस ने, एसटीएफ ने और एसडीआरएफ ने इस पूरे प्रकरण में अपनी कार्रवाई को आगे बढ़ाया है। इस पूरे मामले में जो अब तक की कार्रवाई हुई है, इस मामले में उत्तर प्रदेश के अंदर जो मामले अब तक सामने आए हैं, इन मामलों में खास तौर पर जो मुझे इस सदन का ध्यान आकर्षित करना था, जिसमें से 77 आरोपियों को अब तक प्रदेश के अंदर गिरफ्तार किया जा चुका है और अन्य लोगों की गिरफ्तारी, अन्य अभियुक्तों की गिरफ्तारी के लिए लगातार छापेमारी हो रही है। इस पे कार्रवाई हमारी आगे बढ़ रही है। जहां पे अवैध इसका इलीगल डाइवर्जन की बात सामने आई है, भंडारण की बात आई है, उनसे जुड़े हुए जो प्रमुख मामले सामने देखने को मिले हैं, उनमें एक वाराणसी में सैली ट्रेडर है, सहारनपुर का एबॉट हेल्थ केयर है, गाजियाबाद दिल्ली में लेबोरेट फार्मा, ये इससे जुड़े हुए हैं कानपुर में लेबोरेट फार्मा व मेडिसिना हेल्थ केयर और लखनऊ में इदिका और बायोहब, ये इसके जो हैं मुख्य जो होलसेलर हैं या स्टॉकिस्ट हैं। वाराणसी में सैली ट्रेडर के शुभम जायसवाल, भोला प्रसाद जायसवाल, आकाश पाठक, एबॉट हेल्थ केयर के विभोर राणा, गाजियाबाद दिल्ली में लेबोरेट फार्मा के सौरभ त्यागी, अभिषेक शर्मा, विशाल उपाध्याय, पप्पन यादव और सादाब। वाराणसी में शुभम जायसवाल का जो माल है, यानी उसका जो स्टोरेज है, वह मनोज यादव के स्टोरेज का उपयोग करता है, जो इसमें उनके साथ साझेदार है। कानपुर का लेबोरेट फार्मा और मेडिसिना हेल्थ केयर के लिए अवैध व्यापार करने वाले विनोद अग्रवाल और शिवम अग्रवाल का भी इसमें नाम है। लखनऊ के भी मनोहर जायसवाल और बायोहब के इमरान इसके मुख्य किंगपिन हैं और इनके खिलाफ हम लोगों ने कोडीन युक्त कफ सिरप के इलीगल डाइवर्जन के मामले को लेके, इलीगल स्टोरेज को लेकर के और उसके कोई भी रिकॉर्ड मेंटेन न करने को लेकर के ये कार्रवाई एनडीपीएस के अंतर्गत की है, जिसमें 10 वर्ष से लेकर 20 वर्ष तक की सजा का प्रावधान है। ये उत्तर प्रदेश के अंदर ये कार्रवाई चल रही है, अन्य जगह कहीं नहीं। भले ही मौत यूपी के अंदर नहीं हुई है, लेकिन इलीगल डाइवर्जन का ये मामला है। जो मौत के मामले आए हैं वह सन फार्मा तमिलनाडु द्वारा जो कोल्ड ड्रिप नाम के खांसी का सिरप बनाया जाता है, जिसके मौत के प्रकरण आए हैं 2-3 राज्यों में, ये वहां से जुड़े हुए हैं। और उसका मैंने पहले ही बताया कि जो मुख्य कारण है कि उसमें डाइथिलीन और ग्लाइकोल और एथिलीन ग्लाइकोल की अशुद्धता का मामला उसके कारण हुआ है।
ये पूरे प्रकरण में हम लोगों ने प्रदेश के अंदर भी इस यूपी में कफ सिरप के हम लोगों ने 1000 से अधिक नमूने अब तक लिए हैं अलग अलग स्थानों पर, और उनके आधार पर हम लोगों ने इस सभी कार्रवाई को आगे बढ़ाया है। महोदय, इस मामले में ये तो हर व्यक्ति जानता है कि माफिया से संबंध किसके हैं। मान्यवर, हाँ आएंगे ना, उसका कोई स्वागत थोड़े करने जा रहा है। ये जो भी कार्रवाई हुई है यूपी पुलिस ने की है, और यूपी पुलिस की कार्रवाई में अब मैं आपको नाम भी बता देता हूं। अब सैली ट्रेडर के सोहम जायसवाल का प्रदेश सचिव समाजवादी युवजन सभा और कैंट वाराणसी से समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार अमित यादव से व्यापारिक साझेदार है। यानी जो ये इसका जो यूपी का जो सबसे बड़ा स्टॉकिस्ट है वह शुभम जायसवाल है, और वह व्यापारिक साझेदार है अमित यादव का, जो वाराणसी से समाजवादी पार्टी का प्रत्याशी रहा है। अमित यादव क्या आपका प्रत्याशी नहीं था कैंट वाराणसी से? था, याद कर लीजिए। अरे था, इस समय चुनाव थोड़े हो रहे हैं, मैं बता रहा हूं भाई। अमित यादव की फर्म का नाम इसमें, अभी बात सुनो, चलिए, पहले पूरी बात प्रत्याशी नहीं है, मैं कह रहा हूं प्रत्याशी नहीं है, लेकिन ये अमित यादव की फोटो अखिलेश यादव के साथ तो है ना, ये तो है ना, ये तो है ना। यानी मेरे साथ है तो मैं इस सदन का सदस्य हूं, मेरे साथ है, क्या आप इसको मानेंगे? क्या इसका मतलब मेरे साथ है तो इसका मतलब एक अखिलेश यादव उस मामले में इन लोगों को बचाव नहीं कर रहे हैं? इसीलिए मैं कह रहा हूं ये फोटोग्राफ्स इस बात को बताता है। अरे सुनिए, ये फोटोग्राफ्स इस बात को बताता है, ये फोटोग्राफ्स इस बात को बताता है बैठे कि अमित यादव समाजवादी पार्टी के युवजन सभा से जुड़ा हुआ है, आपका पदाधिकारी है, और आप इसको डिनाई नहीं कर सकते। अरे हर बात का जवाब डायरेक्ट थोड़ी देते हैं। जब आप बोल रहे थे तो इधर से कोई बोला, जब आप लोग बोल रहे थे तो इधर से कोई बोला, तो हम लोग आप जब बोल रहे थे कोई बोला नहीं, प्लीज नहीं। माननीय अध्यक्ष जी, जब आप ये लोग बोल रहे जब आप बोल रहे थे इधर से कोई भी नहीं बोला ना। दूसरा, सुनिए उसको, एक मिनट महोदय, दूसरा आप कुछ भी बोलेंगे तो वो नहीं। मिलंद यादव, सुन लीजिए भाई, सच हमेशा कड़वा होता है। देखिए, सच कड़वा होता है, आप सच को सुनने के आदी नहीं हैं, ये हम भी जानते हैं। इसीलिए कफ सिरप की इलीगल डाइवर्जन और उसके अवैध तस्करी में आपसे जुड़े हुए नेता लिप्त हैं। कार्रवाई कर रहे हैं ना? करेंगे ना, आपसे पूछ के नहीं हमारी कार्रवाई हो रही है। हमारी कार्रवाई का आधार उत्तर प्रदेश की जनता जनार्दन है, और उत्तर प्रदेश सरकार उसी आधार पर अपनी कार्रवाई को आगे बढ़ा रही है। दूसरा मिलंद यादव, जो शुभम जायसवाल का ही व्यापारिक साझेदार है, मिलंद यादव के फोन नंबर सैली ट्रेडर के ड्रग लाइसेंस और जीएसटी रजिस्ट्रेशन में अंकित हैं। नोट करिए। अमित यादव, अरे सुन तो लो पहले। अरे करेंगे, कार्रवाई करने के लिए हमें आपसे थोड़े पूछना है भैया। टोकी नहीं होना चाहिए अध्यक्ष जी। अरे करेंगे कार्रवाई, बोलने तो दो, पूरी बात आने दो। अमित यादव, नोट करो, अमित यादव और मिलंद यादव के खातों से शुभम जायसवाल और उसकी पत्नी के खातों से लेन देन भी आए हैं। इलीगल ट्रांजैक्शन के मामले भी सामने आए हैं। इसके अतिरिक्त ये कौन लोग हैं, आप इसको भी डिनाई करिए। मनोज यादव, राजीव यादव,
मुकेश यादव, ये भी फर्जी फर्म और लाइसेंस बना करके इनके द्वारा भी इस पूरे मामले में इलीगल डाइवर्जन में ये लोग भी लिप्त हैं। प्रदेश सचिव समाजवादी युवजन सभा अमित यादव, सुनिए पहले भाई, सुन तो लीजिए, फिर वही सच्चाई फिर आपको कड़वी लगने लग जाएगी। अरे सुन तो लो पहले। अरे टोका टोकी बैठिए। यह अभी आप लोग भी बहुत आपका ये सारे पदाधिकारी तो कोई नहीं बोला ना, बैठिए। अभी हाल ही में सुनिए यही अमित यादव दुबई की यात्रा भी किया है 24 में, दुबई की यात्रा सोहम जायसवाल के ही उससे गया है और ये उसी की यात्रा में वहां पे गया है। अभी मैं उस पे भी आ रहा हूं। विभोर राणा को लाइसेंस समाजवादी पार्टी ने जारी किया था। आलोक सिपाही है पक्का सफाई, ये भी तय कहे। अखिलेश यादव के साथ उसके फोटो हैं कि नहीं है, हैं कि नहीं है? हमने बर्खास्त किया है। देखिए, हमारी सरकार ने बर्खास्त किया है, हमने उसको बर्खास्त किया है, लेकिन अखिलेश यादव को कुछ गिफ्ट दे रहा है। ये फोटो भी जारी हुई थी ना, ये फोटो भी आपने देखी होगी। इसके अलावा, अरे सुनो भाई, इसके अलावा और कुछ आपको सुनना है तो हम आपको और भी चीजें दे देते हैं। मान्यवर, ये प्रदेश के अंदर, देश के अंदर जो भी कार्रवाई हुई है, उत्तर प्रदेश पहला राज्य है जिसने इस इलीगल डाइवर्जन को हम लोगों ने एनडीपीएस के अंतर्गत लेकर के इस पे प्रभावी कार्रवाई की है और हमारी कार्रवाई वर्तमान में प्रचलित है। हमने पहले भी कहा 77 अभियुक्तों को हम अब तक गिरफ्तार कर चुके हैं। कोई भी बचने नहीं पाएगा। जो भी अपराधी होगा, ये तो मैं जानता हूं आपकी पीड़ा को, क्योंकि जब सरकार की कार्रवाई अपने अंतिम उस तक जाएगी तो आप में से बहुत सारे लोग फतिया पढ़ने के लिए जाएंगे वहां, तो आपको फतिया पढ़ने के लायक भी हम नहीं छोड़ेंगे। तब तक ऐसी कार्रवाई हम कर देंगे। इसके लिए महोदय, हम लोगों ने एक एसआईटी गठित की है। प्रदेश के आईजी कानून लॉ एंड ऑर्डर की अध्यक्षता में एक एसआईटी गठित की है, जिसमें यूपी पुलिस और एफएसडीए के अधिकारी भी शामिल हैं पूरे प्रदेश भर में, और इसमें कार्रवाई हमारी निरंतर चल रही है। और जो भी इसमें दोषी होगा, इसमें हमें कार्रवाई करने में कोई संकोच नहीं होगा। अब तक हमने कार्रवाई भी की है, और माफिया के खिलाफ कार्रवाई कैसे होती है, मुझे लगता है समाजवादी पार्टी से अच्छा कोई दूसरा उसका जो है जानकार नहीं होगा। समाजवादी पार्टी तो उसके बारे में बहुत अच्छी तरह पहले से परिचित है कि कैसे माफिया के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, और समाजवादी पार्टी की तड़पड़ाहट वह हम उसके माध्यम से समझ सकते हैं। और मैं इस सदन को इस बात के लिए आश्वस्त करता हूं कि इस मामले में जो भी अपराधी होगा, उस अपराधी के खिलाफ जितनी सख्त कार्रवाई होगी, उत्तर प्रदेश सरकार उतनी सख्त कार्रवाई करेगी। लेकिन मैं समाजवादी पार्टी से इस बारे में जरूर कहूंगा कि वह गुमराह करना छोड़े। उत्तर प्रदेश के अंदर कोई भी इससे संबंधित मौत के प्रकरण सामने अभी तक नहीं आए हैं, और इस पे कार्रवाई हमारी सरकार ने किया है। आपकी सरकार ने उन्हें लाइसेंस दिया था, उनके इलीगल गतिविधियों को आगे बढ़ाने के लिए समाजवादी पार्टी की सरकार ने 2012 से 16 के बीच में सारे इलीगल कार्यों को आगे बढ़ाया था। मैंने श्री करा रहे हैं, सीबीआई से जांच कराएंगे।